बड़ी गर्मी करवा रखी है। साले साहब आपके लिए ही तो लगवाया है नया LG AC। ठंड पै गई। हाय। ये क्या चीजू, यहाँ तो ठंड भी बहुत है ना LG AC। सर्दी में AC दीदी। कमाल है जीजू, AC में हीटिंग। Presenting LG Hot and Cold AC। अब सर्दी हो या गर्मी, you decide your season and save big on electricity bills।